देखा आज हम क्या करने वाले हैं और उसके बाद हमारे पास एसिड में क्या है। यहाँ पे जिंक क्या करता है, ग्रेन्यूल्स डालने किसके, हमारे जिंक। आप देख सकते हैं यहाँ पे बबल फॉर्म हो रहा है, ये गया। ये क्या था, ये एक बैलून था जिसके अंदर हाइड्रोजन गैस थी। क्या ये गैस हम हमारी लैब्स में बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं। सो वेलकम टू आवर केमिस्ट्री लैब। आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम हाइड्रोजन गैस बनाने वाले हैं। कैसे? मेटल का रिएक्शन किससे करवाएंगे, एसिड के साथ। तो मोस्टली मेटल्स जब एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो हाइड्रोजन रिलीज करते हैं, एंड ये एक्टिविटी आपको घर पे परफॉर्म नहीं करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास मेटल में क्या है, जिंक, और उसके बाद हमारे पास एसिड में क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड, जो कि डाइल्यूटेड है। और यही हमने कॉन्सेंट्रेटेड लिया होता तो हमारी गैस जो रिलीज होती वो सल्फर डाइऑक्साइड होती, हाइड्रोजन नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने टेस्ट ट्यूब लेना है और कुछ ग्रेन्यूल्स डालने किसके, हमारे जिंक के। ठीक है, अब बारी आती है हमारे सल्फ्यूरिक एसिड की। यहाँ पे जिंक क्या करता है, वो हमारे हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देता है। दैट्स व्हाई हाइड्रोजन गैसियस फॉर्म में रिलीज होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे बबल फॉर्म हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, इस गैस को कैप्चर करेंगे और जैसे ही इसके पास हम एक मैच स्टिक लेकर आते हैं, फायर लेके आते हैं, तो एक पॉप साउंड करता है जिससे पता चलता है कि इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, हाइड्रोजन प्रेजेंट है। तो चलिए देखते हैं। देखा, दैट मीन्स यहाँ पे हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है। और ये एक तरीके की रिडॉक्स रिएक्शन भी है। आपको कमेंट में बताना है कि यहाँ पे रिडक्शन किसका हुआ और ऑक्सीडेशन किसका हुआ। थैंक यू।